शोरूम में। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होगे। तो जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख रखा होगा, अभी हम बात करने वाले हैं मॉडिफाइड ड्यूक 250 के बारे में। तो जो कुछ भी मैंने अपनी बाइक में कराया है, जैसा भी है, जो कुछ भी है, सब कुछ आपको विद डिटेल के साथ मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोग वीडियो में देख सकते हैं, ये मैंने मैट ब्लैक और नियॉन ग्रीन का एक कॉम्बिनेशन बना के पूरी बाइक को मॉडिफाई कर रखा है। तो इसमें आप लोग देख सकते होंगे नियॉन ग्रीन से स्टिकरिंग करा रखी है। तो इस बार मैंने इसके अलॉय व्हील पूरे नियॉन ग्रीन करा रखे हैं, जैसा कि फ्रंट और बैक अलॉय व्हील आप देख सकते हैं। एससी एग्जॉस्ट मेरा पहले से ही लगा हुआ था, ये आप लोगों ने पहले वाले वीडियो में देख रखा होगा। साउंड मैं इसका वीडियो के एंड में सुना दूंगा कैसा साउंड आता है। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो में जैसा कि देखने में लग रहा होगा कि ये मैट ब्लैक मैंने पेंट करा रखा है, तो मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे ये मैंने मैट ब्लैक पेंट नहीं कराया है। बाइक पे मैंने मैट रैप चढ़वाया है, उसके ऊपर से मैंने नियॉन ग्रीन के स्टिकर लगवा रखे हैं। एक्चुअली रीज़न ये था इसका, क्योंकि जो बाइक का ओरिजिनल कलर आता है, मैं नहीं चाहता था कि उसके साथ कोई भी छेड़छाड़ हो या कुछ भी ख़राब हो। तो ये जो मैंने रैप करा रखा है, इसको आप कभी भी, जैसे आप अपनी बाइक पे कराते हो, तो रैप को आप कभी भी हटा सकते हैं और बाइक का ओरिजिनल जो कलर है, जैसे बाइक शोरूम कंडीशन से आती है, आपको वैसे ही कंप्लीट मिल जाएगी। बात इसके साउंड की करते हैं, तो चलिए एक बार इसका साउंड भी देख लेते हैं। तो ये कुछ मेरा एग्जॉस्ट है। दोस्तों, हमारी YouTube फैमिली 50K के बहुत ज़्यादा करीब है। तो यार, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।